हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा एप्लीकेशन लेकर आया हूँ जिससे आप अपने वॉल्यूम को एक्स्ट्रा बढ़ा सकते हैं दोस्तों। तो ये आप सोच रहे हैं कि ये पॉसिबल नहीं है, लेकिन ये पॉसिबल है दोस्तों। आजकल नई टेक्नोलॉजी की मदद से आजकल सभी में स्मार्टफोन चलाना बहुत ही ईजी हो चुका है दोस्तों। और आपका अगर स्मार्टफोन में वॉल्यूम कम है तो आप इस ऐप के ज़रिए अपने स्मार्टफोन की वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो उस ऐप का नाम है वॉल्यूम बटन। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप जाकर डाउनलोड कर लेना वहाँ से दोस्तों। अब हम इसे ओपन करते हैं। ओपन होते ये सिंपली इस तरह से दिखाई देगा, आपको कुछ नहीं करना है। अब मैं आपको कोई भी सॉन्ग चला कर दिखाता हूँ। मैं पहले ऐप को अभी स्टॉप कर देता हूँ दोस्तों। जैसे कि देखिए दोस्तों, मेरा वॉल्यूम फुल है। देखिए दोस्तों, अब मैं वॉल्यूम बटन की मदद से और आवाज़ को तेज़ बढ़ा कर दिखाएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, बूस्ट को आपको सिंपली कुछ नहीं, बूस्ट को बढ़ा देना है। आप सुन सकते हैं अभी मेरे मोबाइल का वो ओरिजिनल आवाज़। देखिए दोस्तों, तो इस एप्लीकेशन की मदद से आप दोस्तों अपने मोबाइल के वॉल्यूम को एक्स्ट्रा वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं दोस्तों। इस एप्लीकेशन की मदद से आप अपने मोबाइल को बहुत ही होम थिएटर जैसा बजा सकते हैं दोस्तों। तो आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।